जिनके ऊपर इसको इस्तेमाल किया जाता है और बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। आज की मेडिसिन का नाम रियोमैक्स है। दोस्तों, रियोमैक्स खुश खांसी के लिए बतौर पेटेंट मेडिसिन के तौर पर इस्तेमाल होती है और ख़ास तौर पर सर्द हवा चल रही हो, सर्दी की वजह से जब खांसी खुशक खांसी स्टार्ट हो जाए तो रियोमैक्स का इस्तेमाल किया जाता है। इसका मरीज़ अगर अपने जिस्म को लपेट के रखे, गर्म रहे, गर्म कमरे के अंदर रहे तो उसको खांसी के अंदर सुकून मिलता है। दोस्तों, रियोमैक्स का मरीज़ सर्द हवा से बहुत जल्द मुतासर हो जाता है और हुसूसन ये सर्द हवा उसे खांसी पैदा कर देती है। दोस्तों, इसके गले के अंदर इरिटेशन एक दूसरी अहम क्लिनिकल कंडीशन है। मरीज़ को गले के अंदर इरिटेशन होगी, गले के अंदर इरिटेशन होने के बाद मरीज़ को खांसी स्टार्ट हो जाती है और बड़ी सीवियर और परसिस्टेंट कफ करता है।